नमस्कार दोस्तों, नव हेल्थ के इस नए एपिसोड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक एंटीबायोटिक दवा के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है एजी सस्पेंशन। और यह सस्पेंशन सिर्फ और सिर्फ बच्चों के लिए प्रयोग में लाई जाती है। जानेंगे इसकी पूरी जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में, जिसमें इसकी स्ट्रेंथ को जानेंगे, कौन कौन से ब्रांड इसके मार्केट्स में अवेलेबल हैं और बच्चों में इस दवा का उपयोग किन किन बीमारियों में किया जाता है। इसके अलावा इस दवा की क्या मात्रा, कितनी डोजेस पर डे बच्चे को दे सकते हैं, साथ ही इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में भी जानेंगे। और वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इस दवा की सावधानियों की, यानी कि इस दवा को अपने बच्चों में प्रयोग में लेते समय किन बातों का खास ख्याल रखा जाए। तो दोस्तों, ये सभी बातें जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें, जिससे कि आपको एजी सस्पेंशन से जुड़ी संपूर्ण जानकारी मिल सके। मैं आपका शुभचिंतक डॉक्टर अनीश और आप देख रहे हैं स्वास्थ्य संबंधित चैनल नव हेल्थ। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं जानकारी की ओर। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि एजी इस सस्पेंशन का ब्रांड नेम है। और अगर हम इस सिरप के मूल नाम यानी कि साल्ट की बात करें तो वो है एजिथ्रोमाइसिन। एजिथ्रोमाइसिन एक मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक है जिसका प्रयोग मैक्रोलाइड बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इस दवा का उपयोग माइकोप्लाज्मा, क्लोमाइडिया, साल्मोनेला, लेजियोनेला, हेलिकोबैक्टर पायलोरी जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को भी खत्म करने में असरकारक है। यह दवा हमें मार्केट में टैबलेट, सिरप व इंजेक्शन तीनों ही प्रकार के फॉर्म में अवेलेबल होती है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ एजी सस्पेंशन के बारे में ही बात करेंगे। अगर यदि आप में से कोई व्यूअर्स एजिथ्रोमाइसिन के टैबलेट या सिरप के रिगार्डिंग वीडियो पाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट्स कर जरूर बताएं। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपके द्वारा बताए गए टॉपिक पर वीडियो बनाने की। दोस्तों, अगर हम एजिथ्रोमाइसिन के सस्पेंशन की अवेलेबिलिटी की बात करें तो यह हमें मार्केट में दो तरह से देखने को मिलती है। एक तो है रेडी मिक्स सस्पेंशन और दूसरा है ड्राई पाउडर फॉर्म में, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। रेडी मिक्स सस्पेंशन वो होते हैं जो ऑलरेडी पहले से ही सिरप फॉर्म में होते हैं, और दूसरा ड्राई में सिर्फ आपको एक बोतल में पाउडर मिलता है जिसमें आपको साथ में मिलने वाले डिस्टिल वाटर या फिर घर में मिलने वाले नॉर्मल वाटर को गर्म कर ठंडा करके एक नॉर्मल मात्रा तक डालकर सिरप फॉर्म में बनाना होता है। इसके अलावा एजिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन आपको मार्केट्स में अलग अलग ब्रांड में अलग अलग स्ट्रेंथ में भी अवेलेबल होती है, जैसे 100 mg पर 5 ml और 200 mg पर 5 ml। इसके मेडिकल स्टोर पर मिलने वाले फेमसेबल ब्रांडों में जैसे एजिथ्राल सस्पेंशन, एजिथ्रोन सस्पेंशन, एटीएम सस्पेंशन, एजिवॉक्स सस्पेंशन मुख्य हैं। और हो सकता है ये जो ब्रांड है आपके एरिया या सिटी के मुताबिक अलग अलग भी हो सकते हैं, क्योंकि आजकल मार्केट में इसके बहुत सारे नए नए ब्रांड्स अवेलेबल हैं। इसलिए आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। इस दवा का जो मूल नाम यानी साल्ट है वो एजिथ्रोमाइसिन ही रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं इसके यूजेस की कि किन किन बीमारियों में एक डॉक्टर द्वारा यह दवा बच्चों को दी जाती है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि किसी भी प्रकार की एंटीबायोटिक या अन्य दवाओं का यूज़ अपने बच्चों में खुद से बिल्कुल भी ना करें। सिर्फ और सिर्फ अपने फिजिशियन की देखरेख में ही करें। इसके जो कॉमन यूजेज हैं उनमें जैसे फेरेंजाइटिस यानी गला खराब होना, टॉन्सिलाइटिस यानी टॉन्सिल का फूलना, मतलब कि यदि किसी बच्चे के गले में खराश, दर्द या टॉन्सिल में सूजन आ जाए जिसके कारण बच्चे को कोई भी चीज़ निगलने या खाने में तकलीफ होती है, या बार बार गले में इरिटेशन फील हो, तो उस समय यह दवा बच्चों को एक डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। और कई बार टॉन्सिलाइटिस की यह समस्या इतनी गंभीर बन जाती है कि बच्चों को फीवर की शिकायत भी होने लगती है, तो उस दौरान भी यह दवा बच्चों को डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके बावजूद कफ यानी खांसी में रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी किसी बच्चे को कोल्ड या कफ के चलते गले के रास्ते में इन्फेक्शन या सूजन की समस्या बन गई है, जिसकी वजह से बच्चे को सांस लेने में काफ़ी तकलीफ हो रही है, तो उस समय भी यह दवा बच्चों में डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। साथ ही यदि कोई बच्चा है जिसको निमोनिया हो गया है, निमोनिया एक लंग्स का इन्फेक्शन है जिसमें कफ आने लगता है और सांस लेने में काफ़ी परेशानी होती है, तो उस दौरान भी एजिथ्रोमाइसिन दवा डॉक्टर द्वारा बच्चों में प्रिस्क्राइब की जाती है। इसके अलावा स्किन इन्फेक्शन, सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन, गोनोरिया, जेनिटो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि जनन मूत्रमार्ग संक्रमण, कई बार छोटे बच्चों में पेशाब के रास्ते में जलन में पेशाब रुक रुक कर आना जैसी तकलीफ बन जाती है, तो ऐसी स्थिति में एजिथ्रोमाइसिन बहुत ही असरकारक होती है। इसके साथ ही ऐसे बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हैं जो बच्चों में होते हैं और उनमें दूसरी एंटीबायोटिक्स बिल्कुल भी काम नहीं करती हैं, तो ऐसी कंडीशंस में एजिथ्रोमाइसिन दवा को किसी अन्य एंटीबायोटिक दवा के साथ देने पर यह बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देती है, जिससे एक पेशेंट को जल्द से जल्द रिकवर किया जा सकता है।
तो दोस्तों ये थी बातें इसके यूजेस की। तो अब बढ़ते हैं इसके साइड इफेक्टों की ओर कि वो कौन कौन से साइड इफेक्ट्स हैं जो इस दवा के यूजिंग के दौरान देखे गए हैं। दोस्तों वैसे तो एजिथ्रोमाइसिन बहुत ही अच्छी दवा है, लेकिन इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी हैं। उन साइड इफेक्टों में जैसे कि नोजिया और वोमिटिंग, एब्डोमिनल पेन यानी पेट दर्द होना, डायरिया मतलब बच्चों को दस्त लग सकते हैं, हेपेटाइटिस, जॉन्डिस यानी दवा का एक लंबे समय के लिए उपयोग करने पर लीवर में सूजन में बच्चों को पीलिया की शिकायत बन सकती है। इसके अलावा हेडेक यानी सर दर्द, वर्टिगो व डिजीनेस जैसे लक्षणों को भी देखा गया है। अगर आपको अपने बच्चों में इसके यूजिंग के दौरान ऐसी कोई भी प्रतिक्रिया महसूस होती है या फिर फील होती है तो तुरंत इसकी जानकारी अपने डॉक्टर को अवश्य दें ताकि आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो अब बढ़ते हैं इसके डोजेस की ओर, लेकिन डोज बताने से पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा कि हर मेडिसिन की डोजेस का चयन एक डॉक्टर द्वारा उम्र और वजन के अनुसार सुनिश्चित करना बेहद ही ज़रूरी होता है। इसलिए आप किसी भी प्रकार की दवा व खासतौर से एंटीबायोटिक दवाओं का उपयोग बिना डॉक्टरी एडवाइस के बिल्कुल भी ना करें। आपकी जानकारी के लिए अगर हम एजी सस्पेंशन यानी एजिथ्रोमाइसिन की डोजेस की बात करें तो 6 महीने से बड़े बच्चों में 10 mg से लेकर 12 mg प्रति किलोग्राम शरीर भार अनुसार पर डे के हिसाब से यूज़ की जाती है। एक दिन में इससे ज़्यादा यूज़ ना करें। अगर हम बात करें कि इसे कितने दिन तक लेना होता है तो आप इसे बच्चे की कंडीशन के अनुसार 3 दिन से लेकर 5 दिन तक यूज़ में ले सकते हैं, लेकिन कुछ कॉमन केसेस में बच्चों में प्रॉब्लम ज़्यादा होने पर इसे 5 दिन से लेकर 7 दिन भी यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से एजिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन की डोज बच्चों की फिजिकल कंडीशन के आधार पर डॉक्टर द्वारा तय की जाती है। ध्यान रहे दोस्तों, इस दवा का उपयोग अपने बच्चों में खाली पेट बिल्कुल भी ना कराएं, कुछ हल्का खाने के बाद ही यूज़ में लें। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं इसके प्रिकॉशंस की ओर कि वो कौन कौन सी बातें हैं जो इस दवा के यूजिंग के दौरान ध्यान देनी जरूरी होती हैं। यदि आप किसी बच्चे को एजिथ्रोमाइसिन की डोजेज दे रहे हैं तो सबसे पहले हमें यह तय करना होता है कि क्या वह इस कंटेंट से एलर्जिक तो नहीं है। अगर है तो आप इसका यूज़ बिल्कुल भी ना करें। इसके अलावा अगर आपका बच्चा इंटेस्टाइनल डिजीज़ यानी आंतों के रोग व किडनी व लीवर जैसी बीमारी से पीड़ित है तो दवा का उपयोग डॉक्टरी देखरेख में भी सावधानीपूर्वक करें। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन एजी सस्पेंशन के बारे में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, ज़रूरतमंदों में शेयर करें, साथ ही सब्सक्राइब बटन दबाकर बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। मैं बहुत ही जल्द लौटूंगा एक नई वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।